क्या आपने सोचा है भूकंप क्या है और ये क्यों आता है? मैं आपको बता दूं, दरअसल हमारी पृथ्वी पर 7 प्रकार की प्लेटें पाई जाती हैं। ये आपस में फंसी होती हैं और ये आपस में घुलने के कारण आपस में ज्यादा टकरार उत्पन्न होती है। इस कंडीशन में भूकंप उत्पन्न होता है। पृथ्वी सौरमंडल का एकमात्र ग्रह जिसके नीचे टेक्टोनिक प्लेटें उत्कृष्ट होती हैं। ये प्लेटें मैग्मा पर तैरती रहती हैं। जब ये प्लेटें आपस में टकराती हैं तो पृथ्वी पर कंपन उत्पन्न होता है, जिसे हम आमतौर पर भूकंप कहते हैं।